आपण माने देखुछंती ओडिशा 365 चैनल। ओडिशा 365 वैद्यशाला कार्यक्रम को आपण मानक स्वागत और अभिनंदन। यही वैद्यशाला कार्यक्रम वनौषधि पर्यायर आम आज पिप्पली संपर्क में आलोचना करवा। ये पिप्पली हूँ गोटे लता जातीय वनौषधि। यह एक वृक्ष बा महावृक्ष को आश्रा करी ऊपर को उठी थाए एवं विभिन्न शाखा प्रशाखारे फल आकार रे फली थाए। प्रथमे नीलवर्ण देखा जाए एवं परवर्ती काल रे पाची जाए। ताकू कलेक्शन करी आनी सुखेले ताहा कला पड़ जाए। यह कफ व्याधि मानकरे व्यवहार करा जाई थाए एवं पिप्पली हूँ त्रिकटु मध्य अंतर्भुक्त। आयुर्वेद रे त्रिकटुर स्थान अत्यंत महत्वपूर्ण। शुंठी पिप्पली और मरीच को त्रिकटु कहा जाए। यह समस्त प्रकार कफ रोग को नाश करे, अग्नि वृद्धि करे बा क्षुधा वृद्धि करे एवं शरीर समस्त आम अंश दूरीभूत करे। पंचकोल पिप्पली, पिप्पलामूल, चव्य, चित्रक और शुंठी ये पांचटी सांगरे पिप्पली मिसिले यह षडूषण कहा जाए। पिप्पली को आम उद्भिद विज्ञान रे पाइपर लंगम कहा जाए। संस्कृत में यह कोणा, मागधी, कृष्णा ये सब कहा जाए। पिप्पली साधारणतः ओडिशार केवल नुहे सारा भारत में प्रत्येक घरे घर औषधि भाव में व्यवहार करा जाए। पिला मानकर थंडा सर्दी एपरिक बड़ लोक मानकर मध्य थंडा सर्दी काश श्वास इत्यादि रे पिप्पली को भाजी गुंड करी तार चूर्ण को महू सह दिन के 2 थर 3 थर चाटिया को देले ताहा संपूर्ण भावे दूरीभूत होता है। छाती भितर जिते प्रकार कफ जमी थाए बा कफ अवरोध होई श्वासक्रिया रे बाधा सृष्टि हुए से मध्य केवल पिप्पली चूर्ण आ महू चाटिकी दिन के 2-3 थर आम खाया को देले ताहा समूले विनाश हो जाए। जो आम डाक्तरी चिकित्सा रे अनेक आंटीबायोटिक खाया को पड़े एवं बहुत पैसा खर्च करिया को पड़िले मध्य ताहा उपशम हुए नहीं। उपशम हेले मध्य अन्य पक्षरे अनेक उपद्रव सृष्टि करे। गुड़ाए आंटीबायोटिक खाइबा द्वारा शरीर मध्यरु उपकारी जीवाणु गुड़िक मध्य मरी जाती। एभली अनेक उपद्रव रु रक्षा पाइबाक हेले आमे पिप्पली भजा गुंड और महू सेवन करिया द्वारा एथुरु आमे रक्षा पाई परिबा। जेते प्रकार कफ रोग अछि शिरशूल, नासा अवरोध, एक कपाली मुंड बिंधा ठारू आरंभ करी जेते प्रकार व्याधि अच्छी सबु व्याधि रे पिप्पली भजा गुंड एवं महू को आम एकक भाव दे परिया। यह व्यतीत मार्केट रे पिप्पली खंड नाम गोटे अवलेह मिलूँ जहाँ थरे के 5 ग्राम लेखे दिन को 2 थर उषुम पानी रे दिया जाय थाए बड़ लोक मानक पई। एवं छोट पिलांकर जदि दीर्घ दिन धरी थंडा सर्दी छाड़ूनी कफ बाहरुची से से होची निश्वास नहीं पारुनी ये पिप्पली खंड 1/4 चामच महू सांगे आम जदि छुआ मान को 2-3 थर दबा ये संपूर्ण भाव दूरीभूत हो जमारू आंटीबायोटिक खाइबार आवश्यकता पड़ो नहीं। तेणु पिप्पली मनीष गोटे अमृत सदृश। विभिन्न प्रकार प्लीहा रोग बा अत्यंत दुरासाध्य रोग मानक ये पिप्पली की वर्धमान जोगरे दि जाए। वर्धमान जोग हूँ आज जदि गोटे पिप्पली दबा काली जोड़े पिप्पली दबा ता परदिन 3टी दबा यही मात्रा रे जेतेबेले रोगर लक्षण जो डोज रे रोगर लक्षण संपूर्ण बंद हो जाए सेतिकी मात्रा रे 2-3 दिन रखिला परे पुणी ताकू क्रमशः जो भली भाव में वृद्धि करा जायथिला सेही भली भाव में गोटे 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 कमेई बा ह्रास करी पुणी गोटे पिप्पली के आसवा को वर्धमान पिप्पली जोग कहा जाए। जदि दीर्घ दिन धरी ज्वर हेउथाए बा मलेरिया होता है बारंबार मलेरिया
औषध खाया पर भी मलेरिया भल होना, पीढ़ा वृद्धि होती, यकृत वृद्धि होती। ये क्षेत्र में डाक्तर संपूर्ण गाइडेंस रे आम जदि वर्धमान पिप्पली खाया दबा तार ए समस्त उपद्रव नष्ट हुए एवं से व्यक्ति पुनर्बार तार स्वास्थ्य फेरी पाए। एणु यह आमको अनेक विपदरू रक्षा करने संगे संगे अर्थ खर्चरू रक्षा करें। पीढ़ा अर्थात स्प्लीन एवं यकृत को लिभर कहुए। विशेषकर दीर्घ दिन ज्वर जदि होची ताहले आरबीसी गुड़िक भांगी जा हेतु ये लिभर और स्प्लीन विशेषकर स्प्लीन बढ़ी जाए एवं पश्चिमांचल जो मानकर सिकलिंग अच्छी तांकर पीढ़ा वृद्धि हो जाए अर्थात स्प्लीन बढ़ी जाए। ये स्प्लीन एवं लिभर यार वृद्धि एवं जिते प्रकार डिजॉर्डर थाए से आम पिप्पली को विभिन्न आकार रे विभिन्न डोज रे केवल वर्धमान सब जगह दि जाव ना, प्रत्येक दिन नियमित मात्रा खाया देले ताहा खूब शीघ्र उपशम हुए एवं रोगीर क्षुधा शक्ति वृद्धि पाए, ज्वर प्रतिरोधक क्षमता भी बढ़ी जाए, शरीर समस्त रोगर प्रतिरोधक क्षमता ये पिप्पली बढ़ाइबारे साहाय्य करिथाए। वर्तमान समय उपद्रव देखा जाउथुवा कोरोनार जो काश होउची बा पानी शरीर में जमुची, मॉडर्न एलोपैथिक औषध खाइबा संगे संगे जदि आम नियमित पिप्पली भजा गुंड महू टे चाटी खाइबा ताहाले से लंग्स बा फुफ्फुसर क्रियाशीलता को शक्ति संपन्न करिवो एवं विभिन्न प्रकार उपद्रवरू रक्षा करिवार क्षमता सृष्टि करिवो। यही कार्यक्रम रे आपण मानकु विशेष अनुरोध हेउछि जे जदि ए सब विषय कहार किछि बुझिबारे असुविधा हुए बा कौनसी संदेह सृष्टि हुए ताहले आमको लिखित आकार रे जणेले आमे परवर्ती काल रे ताहार संशोधन करिवु एवं पुनर्बार ता उपरे विशेष कार्यक्रम रे आलोचना करी आपण मानकर भ्रम दूर करिवु एवं जो जो तथ्य छाड़ी जाइछु आवश्यक स्थले पुणी तार आउ थे ताकू आमे प्रवर्तन करूँ। आपण माने देखुछंती ओडिशा 365 चैनल।